माह मोल चल में वहाँ भी काबो का हाथ रहा जिमर हाथ में अरे है तो बात ठीक रहेगा। घाम ज़्यादा आ जाते ना जहाँ थे आजकल ये हाल है, गर्मी दिन में का हो। बरसात के दिन में अच्छा हरा हरा आती गर्मी दिन में है ना वो उनका गाँव ओती बट ड्यूटी करत है तो ओती के ठक ससुराल बिहारी में रखे नहीं जेती जाती थी लोग